दोस्तों ठंडी का मौसम में अपना ख्याल और अपने परिवार का ख्याल थोड़ा ज़्यादा रखना, क्योंकि ठंड मौसम जैसे ही घुसा है सबका तबीयत ख़राब हो रहा है। किसी को सर्दी खांसी बुखार और शरीर बदन में दर्द वगैरह सब भी हो रहा है। और ठंड बढ़ा दिया है तो ठंड की वजह से जो पहले से बीमार चल रहे हैं उनका तबीयत और ज़्यादा बिगड़ रहा है। इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि आप लोग अपना ठंडी में ख्याल रखो, हैप्पी रहो, खुश रहो, हेल्दी फूड खाओ, जंक फूड से दूर रहो और इस फूल की तरह खिलो। जिस तरह ये फूल खिला है इस तरह खिल के रहो और अपने जीवन में खुशियाँ बटोरो। लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना, मेरा सपोर्ट कर देना।